नमस्कार दर्शक मित्रों शहर कॉटयार्ड होटल में आती काल काश्मीरी फूड फेस्टिवल शुरू थूँ है और आज अमरी राहुल वाली आप एक सवाल करीश राहुल जी हमको ये जानना है कि कश्मीर में कावा बहुत फेमस है तो कावा में क्या इंग्रेडिएंट आता है कि जो गरम होता है कहवा बेसिकली एक कश्मीरी ग्रीन टी है उसका स्पेशल चाय पत्ती होता है और उसके अंदर बनाने के टाइम उसमें हम हरी इलायची दालचीनी और केसर डालते हैं राहुल जी कावा का हेल्थ पे क्या असर होता है वो हेल्थ के लिए कुछ फायदा कर होता है बिल्कुल होता है बेसिकली वेट लॉस पर बहुत हेल्प करता है बिकॉज एक तो वो ग्रीन टी है जैसे मैंने कहा कि वेराइटी है ग्रीन टी की तो ग्रीन टी के बेनिफिट्स तो आजकल बहुत लोगों को मालूम ही है तो आ, वेट लॉस है प्लस सर्दियों में स्पेशली जहाँ ठंड ज़्यादा हो वो आपके आ, इंटरनल आ, हीट को मेनटेन रखता है बॉडी की हीट को प्लस उसमें जो तासीर जो चीज़ें डल रही हैं जैसे सिनेमम है ग्रीन कार्टमम है उनकी तासीर वैसे ही थोड़ी सी गर्म होती है तो वो एक तरह से आपके गले को भी अच्छा रखता है तो इंटरनल ओवरऑल सर्दियों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है राहुल जी आ, हमने सुना कि आप कश्मीरी फूड फेस्टिवल के लिए कश्मीर से पानी लेकर आए हैं तो कश्मीर के पानी में ऐसा क्या खास है तो कश्मीर के पानी में जो उसके हिमालयन मिनरल्स हैं बेसिकली नेचुरली जो होते हैं वो हैं और थोड़ी हल्की सी एक मिठास आप समझ सकते हैं वहाँ की नॉट वैसा मीठा नहीं कि जैसे गुजराती खाने में मिठास होती है बट हाँ हल्की सी एक पानी की मिठास है दरअसल मित्रों बैरियड ग्रुप ने कॉटयार्ड अंदर दस दिवस आती काल फूड फेस्टिवल शुरू होरतीओ ने काश्मीरी फूड की मजा मानवा मैं आपसे थी आ विगत जाँ राहुल जी थैंक यू वेरी मच नमस्कार मैं मैं शेफ़ राहुल वाली हूँ मैं यहाँ पे आया हूँ सूरत में कोटियाड बाय मैरियट और हम यहाँ पे एक कश्मीरी पंडित फूड फेस्टिवल कर रहे हैं जो कल 16 तारीख से शुरू होगा और हमारी खासियत खाने की ये है कि एक तो हमारे किसी भी खाने में ना प्याज है ना लहसन है ना टमाटर है तो ये एक कश्मीरी पंडित का खाना है जो बहुत ही अगर आप हिस्ट्री देखें तो ये काइंड ऑफ फर्स्ट क्विज़ीन ऑफ कश्मीर है एंड आई कैन ट्रैक इट बैक टू 326 हंड्रेड ट्वेंटी बिकॉज जो नीलामत पुरान लिखा गया था वो इसी एरा में लिखा गया था और उसमें कश्मीरी पंडित के खाने के मेंशन किया गया है और आई uh, थिंक uh, हर एक एक सूरती को यहाँ आके खाना ट्राई करना चाहिए बिकॉज़ ये बहुत ही सटल खाना है और बहुत सारे मिथ्स जो हैं कश्मीरी खाने के बारे में कि स्पाइसी होता है और हर चीज़ में सैफरन या हर चीज़ में ड्राई फ्रूट होता है ऐसा कुछ नहीं होता है तो मैं चाहूँगा कि हर सूरती यहाँ आए और प्लीज़ इस खाने को इन्जॉय करे और एट द सेम टाइम रिलिश करते हुए uh, हमारे कुज़ीन की हिस्ट्री को जानें जो हम वेजिटेरियंस के लिए लेके आए हैं वो है पनीर कलिया इट इज़ बेसिकली पनीर है जिसको हल्दी और दूध आप देख लें तो और थोड़ी स्पाइसेस हैं उसमें पकाया गया है फिर दम आलू है क्लासिक दम आलू फिर हम एक राजमा है जो बगैर प्याज टमाटर के बनेगा वो भी आप लोग आके इंजॉय कर सकते हैं वेजिटेरियन में और नॉन वेजिटेरियन में ऑफकोर्स देर इज़ रोगन जोश है चिकन कलिया है एंड फिश एंड वाइट रेडिश टुगेदर वो है ब्रिजेश कंथरियाँ कोटिया सूरत में एग्जीक्यूटिव सू शेफ छूँ अमे बीजीवार आ कश्मीरी पंडित क्यूजीन एक्चुअली कश्मीरी क्यूजीन बीजीवार करें पंडित क्यूजीन पहली बार है लास्ट टाइम हमें पहले करू थी ए वजवान क्यूजीन અને આ વખતે અમે કાશ્મીરી પંડિત યુઝિન કરીએ છીએ જેમાં આની યુનિકનેસ એ છે કે એમાં કાંદા ટામેટા અને લસણ કોઈ બી વસ્તુમાં ભલે વેજ હોય કે નોનવેજ હોય કોઈ બી વસ્તુમાં અમે વાપરતા નથી જૈન લોકોને પણ ગમશે જે વેજ ફૂડના શોખીન છે અને નોનવેજિટેરિયનના જે શોખીન છે એ લોકોને ગમશે કાશ્મીરી ફૂડ વિશે ઘણી બધી અફવાઓ છે કે લોકોને એવું લાગે છે કે ફક્ત ડ્રાય ફ્રૂટ્સ મસાલાઓ જોડે જ બને છે જમવાનું પણ જે ખોટું છે અને આ આ ફેસ્ટિવલ જે પણ કોઈ વ્યક્તિ ટેસ્ટ કરશે કે લોકો આવશે ખાવા માટે એ લોકોને ખબર છે પડશે કે કાશ્મીરી ફૂડ કેટલું રીચ છે અને કેટલી જૂની પરંપરાઓ છે પંડિત ક્યુઝિન એટલે કે વાઝવા ક્યુઝિન કરતા જૂની છે મારા માટે નવું હતું મારા મારા માટે નવું હતું એટલે લોકોને બોલાવ્યા જેથી કરીને સુરતના લોકો આ પૂરી રીતે જાણી શકે કાશ્મીરી ક્યુઝિન અને એ વસ્તુની મજા લઈ શકે અમે ચારકોલ રેસ્ટોરન્ટ જે અવધી ક્યુઝિન છે એને અમે દર વર્ષે કહે ને ક્યાં કહે ને નવું કરતા રહીએ છીએ છેલ્લી વાર આ વાજવા કહી રહ્યું હતું પછી મારવાડી પણ કહી રીતું અમે બે વાર મારવાડી થઈ ચૂક્યું છે કે અલગ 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 પ્રાંતના હિસાબે અને આ વખતે વાજવા કરીએ છીએ નેક્સ્ટ ટાઈમ પણ બીજું કંઈ લાવીશું એટલે સુરતીઓને વિનંતી છે કે પ્લીઝ આવીને એકવાર મોજ મળવા કાશ્મીરી પંડિત યુઝનની